सो क्या आपने कभी सोचा है कि जब भी आप दो फोन्स को एक साथ कॉल पर लगाकर एक दूसरे के बगल में रख देते हैं तो आखिर वो नॉइज को क्यों क्रिएट करते हैं? Hello? Hello? Hi, you two. How are you? सो इसे हम कहते हैं ऑडियो फीडबैक। देखिए एक्चुअल में होता क्या है कि जो पहला फ़ोन होता है उसके स्पीकर से जो आवाज़ निकलती है वो दूसरे फ़ोन के माइक द्वारा रिकॉर्ड की जाती है। अब वही आवाज़ उस दूसरे फ़ोन के स्पीकर से निकलकर पहले फ़ोन में आ जाती है और वो पहला फ़ोन अपने माइक से उस आवाज़ को रिकॉर्ड कर देता है, जिससे कि वो ऑडियो जो है वो बार बार रिपीट होती है और आपको एक्चुअल साउंड की जगह एक बहुत ज़्यादा नॉइज़ देखने को मिलता है। जैसे कि जब आप पार्लर में जाते हैं तो वहाँ पर आपको आपकी इमेजेस मिरर में रिपीट हुई होती दिखाई देती हैं, वैसे ही कॉल्स को साइड बाय साइड लगाने पर आपको वो साउंड रिपीट हुई होती दिखाई देती है। बाकी एक चीज़ जो कभी नहीं रिपीट होती है वो नीचे दिया हुआ सब्सक्राइब बटन है।